गाड़ी है? नेपाल का गाड़ी है। इसमें क्या दिक्कत है? दिक्कत ये है कि इंजन जो है ना, इंजन स्टार्ट करने पर जो है ना कटकटी का आवाज़ कट कर क्या हो सकता है? फायरिंग आपको लगता है मेरी बड़ी ठीक होगी। इंजन के जो अंदर रहता है और और ब्लैक स्मोक दे रहा है। यानी धुआं हुआ। अच्छा, इसको आप पूरा इंजन उतारिएगा क्या? और पूरा इंजन उतार के हम लोग पूरा इंजन अनलोड करने वाले हैं। अच्छा, खोलने के बाद और भी कुछ दिखेगा कि क्या क्या खराब है इसके अंदर? अभी तो आप पटना में जिसका इंजन ओवरऑल हुआ था, अच्छा, पटना बिहार राजधानी वहाँ पे जो है कि कंपनी आया यहाँ जी। देखने वक्त वही आवाज़ है। अच्छा, और हमारे पास गाड़ी देखते हैं हम भी खोल करके इसका क्या दिक्कत है, हमको पता चल रहा है कि इसको चलेंगे फिर आवाज़ में। चलिए मैं भी देखता हूँ कि कादिर भाई की आप इंजन बोल रहे हैं और फिर पूरा बना रहे हैं, मैं भी देखना चाहता हूँ और चलने का फिर से इसकी आवाज़ है वो भी सुनना चाहते हैं और धुआं जो आप बोले तो भी धुआं बंद होता है नहीं होता वो भी देखते हैं। पूरा इंजन उतारिएगा तो हमको एक बार दिखाइएगा जरूर। ये सब जो आप वायरिंग खोल रहे हैं इंजन उतारने के लिए खोल रहे हैं ना? अच्छा, इंजन उतारने के लिए खोल रहे हैं। ओ, आगे का ये बम्पर हेडलाइट सब उतारना पड़ा, समझ लीजिए कि डिब्बा बच जाएगा ना? पूरा असेंबली उतारना है, गियर बॉक्स असेंबली। अच्छा, गियर समेत उतरने वाला है इंजन? ओ, देखिए हमारे कादिर भाई इंजन इसका उतार दिए हैं। अभी इस इंजन को दो फांक किया जाएगा, इसके अंदर देखा जाएगा कि कौन सी बीमारी है, क्या चीज़ पिस्टन ख़राब है कि इंजेक्टर ख़राब है। खोलने के बाद ही बताएंगे, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा।